कार्यकर्त्याला हे फुलवणं समजतात कुठली जबाबदारी स्वीकारायला ना तयार नाही तर आम्ही कार्यकर्त्यांना काय करावं शहर सोडून का ग्रामीण भागामध्ये वास्तवाला जावं किंवा काय आम्हाला हेच काही समजत नाही नगर परिषदेना प्रत्येक एकदा म्हटलं जातं विविध स्वरूपामध्ये निलं वेड केले जाते तरी देखील नागरिकाची दखल घेतली घेतली जात नाही ही एक दुःखदायक बाब आहे प्रत्येक नाही त्यामुळ मी असं सांगतो की सगळे कार्यकर्ते जनता याच्यामध्ये सामील आहे पोलिस आम्हाला पूर्णपणे सहकार्य आहे आणि आम्ही जे काही आंदोलन करतो आमच्या शासनाला पोलिस प्रशासनाला माहिती दिल्याच आम्ही आंदोलन करत नाही आमचा लोकशाहीवर पूर्ण विश्वास आहे माणूस आहे आणि माणूस त्या दृष्टीने आम्ही फक्त प्रतिनिधी समूहामध्ये कचरा आणलेला आहे आम्ही जर ठरवला असतो तर प्रत्येक जण एक गाडी कचरा घेऊन आलो असतो इथं पण आम्हाला ते करायचं नव्हतं फक्त जनतेचा रोष आंदोलनातून आम्हाला इथं दाखवायचा होता त्यासाठी आम्ही आलो होतो आणि म्हणून या आंदोलनासाठी आम्ही आलो आता एवढीच अपेक्षा आहे की त्यांनी काय लिखे आम्हाला द्यायचे ते बाहेर येऊन द्यावं किंवा कोणी दोन शब्द जनतेला त्यांनी सांगावं बाकी आंदोलनाबाबत सर्व आता बाकीचे मंत्री बोललेलीच आहे आणि आंदोलन फक्त जनते जनतेच्या वतीनं नगर परिषदेला जाणीव करून देणे की बाबा स्वच्छता आरोग्य हो तुमचे काम आहे आणि ते तुम्ही केलं पाहिजे बाकी आमचं काही मोठी मागणी नाही धन्यवाद दोन ते अडीच वर्षापासून खूप आम्ही पत्र दिली आतापर्यंत परंतु मुख्य अधिकारी जर टेबलला गेलं गेलो तर मुख्य अधिकाऱ्याची भाषा आहे पत्र द्या पत्र द्या पत्र द्या पत्र द्या आता पत्र द्या म्हणजे आम्हाला का टेबलवर वरच उभं ठेवता पत्र दिलं पत्र दिलं पत्र दिलं म्हणून हे आमच्या लक्षात काही यायला मार्ग नाही तर माझं म्हणणे आम्ही आतापर्यंत पत्र व्यवहार केला त्याचा देखील या मुख्य अधिकाऱ्यांना फराव दिलेला नाही तर ही देखील कारवाई होणं गरजेचं आहे यांची जबाबदारी नाही का शहराला पाणी एक एक महिना भेटत नाही शहराची स्वच्छता रेग्युलर होत नाही आम्ही ज्यावेळेस आवाज करतो ज्यावेळेस पाणी येतो ज्यावेळेस आम्ही त्यावेळेस साफ सफाई होते म्हणजे आम्हाला शासनाकडून पगार चालू आहे का आम्ही जनसेवारूपी काम करणारे लोक आहोत पार्टीचे जरी असेल परंतु आम्ही सेवाभावी कार्य आमचं आहे तर हे असं मुख्य अधिकाऱ्याचं नेहमी पत्र द्या पत्र द्या प्रत्येक अधिकारी एटीएम साहेबकडे गेलो तर ते म्हणते तेही म्हणते तुम्ही परिस्थिती झालेली आहे तर ही देखील जिल्हा आहे आमच्या पत्राची दखल घ्यावा पत्रानुसार कारवाई व्हावी ही आम आदमी पार्टी तालुका अध्यक्ष या नात्यानं बोलतो आणि ही कर्मचारी अधिकाऱ्याची जबाबदारी आहे ज्या भाषेत समजेल त्या भाषामध्ये कर जिला अधिकारी विनती है जय हिंद साफ सफाई नहीं की गई मेरे साथ चल के देख सकते हो तुमको ऐसा लगता है ये अधिकारियों वो कर्मचारियों को ऐसा लगता है कि हम इनको तकलीफ देते।, तो देते हैं, हम तो इनसे शहर की साफ सफाई करने की बात करते हैं, हम इनको शहर को पानी पिलाने की बात करते तो हम इनको तकलीफ देते तो हम इनसे चाहते आप हमारे साथ चल नहीं तैयार है आज बॉडी नहीं है बॉडी होती है तो नगर सेवकों की जिम्मेदारी होती है उसके वार्ड में क्या प्रॉब्लम है क्या समस्या देख लेते हैं आप नगर परिषद के कर्मचारी ऑफिस से निकलते नहीं है कर्मचारियों को क्या लगता है कि ये जो ऑफिस का ऑफिस से बस स्टैंड बस स्टैंड से जो हाईवे रोड है पर इस ही भोकरदन है इसके बाजू बाजू कोई भोखर्दन है ही नहीं है जबकि असली भोपर्धन की परिस्थिति असली लोग जो जीने को गंदगी में रहने को मजबूर है वो ये रोड के आजू बाजू में है आपको ऐसा लगता है कि रोड के आसपास मार्केट के आसपास पर इतना ही है और इतना ही हमने स्वच्छ कर लिया तो हमारा काम हो गया ऐसा नहीं आप पूरे भोकर्धन शहर की स्वच्छता की पेमेंट उठा रहे हो आप पूरे शहर की स्वच्छता के काम कर रहे हो यहाँ तक हालत ऐसी है इक्कीस कर्मचारी अगर चाहे नगर परिषद के इक्कीस कर्मचारी है ऑन रिकॉर्ड सफाई कर्मचारी नगर परिषद के सरकारी कर्मचारी खुद के है अगर वो चाहे तो कॉन्ट्रैक्ट देने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी इक्कीस कर्मचारी अगर वही ईमानदारी से उसमें कुछ कर्मचारी के अगर वही काम कर रहे ये तो डेढ़ कोटी रुपए जो पब्लिक का कॉन्ट्रेक्टर में वो फसूल जा रहा है उसको डालने दा, की जरूरत नहीं फिजूल पैसे वो अगर इक्कीस कर्मचारी साफ सफाई के जो सफा, साफ सफाई के नाम पर अपॉइंट हुए हैं अगर वो साफ सफाई करते हैं तो ये कॉन्ट्रेक्ट में जो एक कोटी चालीस लाख रुपए साल के जा रहे हैं आप लोगों को मालूम है कि लगभग चालीस हजार रूपए रोज का स्वच्छता पे खर्च होता है नगर परिषद का चालीस हजार रूपए चालीस हजार रूपए पर डे नगर परिषद स्वच्छता पे खर्चा करती है अगर चालीस हजार रूपये रोज के हिसाब से अगर एक आदमी की अपन नॉर्मल पेमेंट पकड़ ले जो ये तीन दे रहे हैं अपन चार सौ भी अगर पकड़ ले तो सौ कर्मचारी लगाए जा सकते हैं लेकिन कर्मचारी कर तो दिखते नहीं है बस लेडीज दिखते हैं बेचारे तो लेडीज सिर्फ झाड़ू लगाने काम रहता है लेडीज नालिया साफ कर सकते क्या लेडीज कर सकते क्या लेडीज का जो काम है वो लेडीज झाड़ू लगाने करेंगे तो आप हाँ, हमारी डिमांड ये है कि सफाई कर्मचारी जो नाली साफ करते हैं, जो गंदगी उठाते है जो गाड़ी के अंदर कचरा बढ़ते हैं, वो तो कर्मचारी कम से कम 25 से 30 कर्मचारी शहर के अंदर होने चाहिए जब पूरा शहर स्वच्छ रह सकता है अदरवाइज तुम खाना पूरी करते रहो और ये लोगों को दिखाते रहो फोटो खींच के काम चालू है काम हो नहीं सकता मैं लिख के देता हूँ ये बात को आपको कर्मचारी वहां बढ़ाने की जरूरत है वहां बढ़ाने नहीं आप कर्मचारी और फिर कर, बोलते कर्मचारी आते नहीं तो पैसे तुम देते ना टाइम पे कल कल ये कर्मचारी बोला रहा था मेरे को दो महीने के ऊपर हो गए अभी तक तो पेमेंट नहीं मिली आज नागपंचमी का फन है देश के अंदर महाराष्ट्र के अंदर तो खास करके सभी मनाते हैं तो त्यौहार के टाइम पे पेमेंट मिलना नहीं चाहिए थी कि उनकी जब टाइम पे पैसा नहीं मिलेगा तो कर्मचारी भी जान चुराते हैं और अधिकारियों उसमें नहीं रखते ये जो सफाई का जो शहर में दुर्गंधी का गंदगी का जो हालत है मैं इसके लिए पूरी तरह से जिम्मेदार नगर परिषद के कर्मचारियों को नगर परिषद के सीओ को मानता हूँ बाकी अभी हमारे मोर्ष गुरु जी हमारे जिला उपाध्यक्ष है जालना जिले के आपके सामने मार्गदर्शन करेंगे परिषद के सामने कचरा लाकर काटना पड़ा पब्लिक ने मजबूर होकर किया क्योंकि लगातार नगर परिषद से कांटेक्ट किया जा रहा था शहर में ब, बंदगी बढ़ती जा रही है घान बढ़ती जा रही है कचरा बढ़ते जा रहा है लेकिन ये जो अधिकारी बैठे हुए नगर परिषद के इनका क्या है इनको ही मालूम है कॉन्ट्रेक्टर से डरते हैं या फिर कॉन्ट्रेक्टर से इनकी कुछ मत हुई भी है क्योंकि ये लोग शहर में स्वच्छता करने में नाकाम रहे और हम कम से कम एक महीने से इनको लगातार बोल रहे हैं शहर में गंदगी बढ़ चुकी है मच्छर बढ़ चुके हैं लगातार रोग राय पसर रही है लोग बीमार हो रहे लेकिन ये अधिकारी और कर्मचारी सिर्फ चॉकलेट दे रहे आश्वासन दे रहे आज करेंगे कल करेंगे चार दिन रुको आठ दिन रुको मेरे पास मुख्य अधिकारी के साथ लाइव गिर मौजूद है मुख्य तो अधिकारी ने हमको दो दिन का आश्वासन दिया था दो दिन में शहर के अंदर मच्छरों की परेशानी है छुटकारा तो पाने के लिए मच्छरों की बर्बादी की नहीं लेकिन ये मुख्य अधिकारी ने ऐसा कुछ भी अभी तक कार्यक्रम किया नहीं और लोग मच्छरों से बहुत ज्यादा शहर के अंदर परेशान है ये चीज हम लगातार इनको बता रहे थे समझा रहे थे लेकिन उसके बावजूद भी अधिकारियों ने आज हमको ये पर लाने पर मजबूर कर दिया कि हमको लोगों से निवेदन करना पड़ा लोगों को बोलना पड़ा बल्कि लोगों के हमको कॉल आ रहे थे ये कचरे का करना क्या है पहले भी एक एक महीने से गाड़िया बंद थी हम इनको लगातार समझा रहे हैं कि साफ गाड़िया बंद है और गाड़िया बंद होने की वजह से लोगों ने या तो गलियों में कचरे डाले हुए है लोगों ने आजू बाजू के प्लाटों में कचरे डाले हुए है लोगो ने एक दूसरे के घरों के सामने कचरे डाले हुए है जिसकी वजह से नौबत ये आ गई थी कि लोग आपस में झगड़ने पे मजबूर हो गए थे लोगों के आपस में झगड़े जलने उड़े थे अधिकारियों को सबको सूचित किया सूचित करने के बाद में भी इनका क्या है इन्होंने कुछ एक्शन लिया नहीं इसलिए मजबूर होकर आज इसको नगर परिषद के सामने ये आप सब देख सकते हैं आम आदमी पार्टी की तरफ से कचरा डालो आंदोलन किया गया तो और इसमें शहर के तमाम लोगों ने हमारा सहयोग किया और इसमें खास करके हमारे भीम आर्मी के जो कार्यकर्ते हैं भीम आर्मी ने काफी ज्यादा सहयोग किया तो हमारा नगर परिषद को अधिकारियों को ये बोलना था लेकिन फिर भी इन्होंने चॉकलेट दिए और कल से जरा काम शुरू करे कल शहर में जे सी लगाए यानी इनके पास तो तो सफाई लिए तो कर्मचारी नहीं कर्मचारी कागज से बताया जाते सत्तावन कर्मचारी है यहाँ पर आकर बने हमारे कार्य है उन्होंने यहाँ के अधिकारी सवाल किया आपके पास स्वच्छता के कितने कर्मचारी है तो स्वच्छता अधिकारी ने बताया सत्तावन कर्मचारी मौजूद है अगर सत्तावन कर्मचारी है तो शहर में कचरा रहेगा क्या सही बताइए आप लोग मुझे। सत्तावन कर्मचारी होने के बाद में भी शहर में अगर स्वच्छता नहीं होती है तो इसका मतलब क्या है या तो कर्मचारी काम नहीं करे या फिर आपको कर्मचारियों से काम लेते नहीं आ रहा या फिर बहुत साफ साफ ये है कि जो कर्मचारी है सिर्फ कागज पे है कल रेल में इनके पास कर्मचारी नहीं है क्योंकि जब स्वच्छता का जो कॉन्ट्रेक्टर का आदमी सुपरवाइजर है उनको काफी फोन लगाया जाता बोलते आज दो आदमी कर्म काम पे आए आज तीन आदमी कर्म काम पे आए ये बड़े अफसोस की बात है कि जो स्वच्छता का आदमी बेचारा पूरा चार समाजा है उसके हाथ के नीचे कर्मचारी नहीं है जिसकी वजह से वो मजबूर हो जाता है और ये कर्मचारी क्यों नहीं है क्योंकि ये जो नगर परिषद के अधिकारी है इनका कॉन्ट्रेक्टर के ऊपर वर्चस्व नहीं है कॉन्ट्रेक्टर के ऊपर कमांड नहीं है क्यों कमांड नहीं है सौ तो परसेंट या तो इनकी आपस में भी है या फिर ये जान पूछ कर पब्लिक को परेशान करना चाहते हैं और कॉन्ट्रेक्टर को अंदर खाने सपोर्ट करना चाहते हैं कि तुम कमाओ और कमाओग पब्लिक का कोई ख्याल नहीं रखता इसलिए मजबूर होकर तीसरी और बात अधिकारियों की एक बात और आज जो पब्लिक के सामने नहीं बोलना चाहिए लेकिन कुछ भी बोल रहा हूँ माता के भारत माता केन्द्रबादलाबाद भा, भा, पहले लड़े थे घोरों से आप लड़ेंगे चोरों से पहले लड़े थे घोरों से आप लड़ेंगे चोरों से अनेक वर्षापासून अस्तित्वात आलेली नगर परिषदेच्या कामाचे नगर परिषदेच्या कामाचे तीन भाग पडतात म्हणजे काम करण्याच्या जबाबदाऱ्या प्रशासनाची प्रशासकीय जबाबदारी आहे जनतेची याला कामाला लावायची जबाबदारी आहे नगर परिषदेच मुख्य काम आहे स्वच्छता आरोग्य मुख्य कामाकडे जे, कामा जे से ले ले, काम टॅपलाच्या वरच्या टॅपलाच्या खालचे चालू आहे आमचं म्हणणं असं आहे की लोक बिमार पडायला लागले मच्छर त्रास द्यायला लागले नाल्या भरल्या नाल्या तुंबल्या जेव्हा आम्ही पत्र देतो तेव्हा चार दोन दिवस काम सुरू होतं नंतर काम बंद होत जर काम नये तर पैसा गुत्तेदाराला त्या दिला जातो <laughs> कारण तुम्हाला त्याच्यातून वाटा मिळतो तुम्हाला वाटा मिळतो म्हणून गुत्तेदाराने काम केलं नाही केलं जातो खरं म्हणजे अधिकारी इथ परीक्षा देऊन कॉम्पिटिशन मधून हो आलेला आहे या अधिकाऱ्याचं कर्तव्य जनतेमध्ये जाऊन जनतेचे जा हाल काय पडायचं भोखर्जा मध्ये अशा काही जागा आहे की त्या ठिकाणी माणूस उभा हो राहू शकत नाही विशेषतः मुस्लिम बोलला

घेऊन सेवा करतो इमानदारीने काम करा इमानदारीने सेवा करा हा प्रश्न येणार नाही म्हणजे माणूस या ठिकाणी टाकायला आणून टाकू शकत होतो पण आम्ही माणूस तिच्या बाहेर वाढणारे लोक नाही आम्ही लोकशाही मानणारे लोक आहे आणि आम्हाला वाटलं असतं तर आज ऑफिस मध्ये साहेबांनी आम्ही सांगितलं होतं की आम्ही केबिल मध्ये कचरा आणून दाखवू आमचा एक कार्यकर्ता राह म्हणाला लागलं पाहिजे आणि काम केलं तर मुक्तदाराला पाहिजे ही जबाबदारी तुमच्या अधिकाऱ्याची आहे सध्या बॉडी नाही या ठिकाणी बॉडी जरी नसली तरी प्रशासन म्हणून एलडीएम आहे का ले ले। का हो काम आहे तुम्हाला नेमणुका सर्व सुविधा दिलेल्या आहेत मग तुम्ही काम का करत नाही फक्त खुर्चीवर येऊन बसणे आणि आपल्या आपल्या आय टी मध्ये गाडीवर निघून जाणे की तुमच तुमच्यासाठी हे काम नाही तुमचं कर्तव्य आहे प्रत्येक ठिकाणी प्रत्येक वार्डात जनतेची काय परेशानी पाहायचं लोक आधारी पडायला लागले त्यांना आरोग्याच्या सुविधा मिळत नाही हा झाला कर्मचाऱ्यांचा भाग प्रशासनाचा भाग याच्या अशा या नगर परिषदेवर कारण काम केलं असेल ते माझी नगरसेवक असतील माझी नगराध्यक्ष असतील त्यांनी या ठिकाणचा पैसा नगर परिषदेचा जो निधी आहे तो निधी फळवला आणि आपल्या आपल्या प्लाटच्या भोवती प्लाटिंगच्या भोवती